आज आपको मेरे घर का टूर देने वाला हूँ। चलो देता हूँ। तो ये है मेरा बेडरूम, आप देख सकते हो। और ये मेरा स्टडी रूम, इतने सारे बुक्स मैंने आज पढ़े हैं, ठीक है। इधर है मेरा बाथरूम, ये है मेरे छोटे से बेड, अभी चलते हॉल में। ये है मेरा डोर, ये मेरी सिस्टम, ये मेरा कंप्यूटर, मेरा टॉयज जो मेरी दीदी के लिए, मेरी बहन गलती है, सोफ़ा, टेबल और एक न्यू टेबल आया उधर, और ये घोड़ा और स्टैंड, क्लॉथ स्टैंड, ये हमारा शूज़ बॉक्स, ये क्लॉथ्स, ये वॉशिंग मशीन, ये हाथ धोने के लिए, ये है मिरर, ये मेरे मम्मी पापा का रूम, इतना बड़ा बेड, एसी भी लगा, मेरे घर में भी एसी लगा है, ठीक है। बस अभी चलते हैं गॉड रूम में। यहाँ पर है मेरे गॉड श्री जगन्नाथ जी, बहुत सारे गॉड है, आप देख सकते हैं। एक मिनट टूर दे देता हूँ, आप देख सकते हैं, जूम भी करके आपको दिखा देता हूँ। फिर चलते किचन में। किचन में ये है जो राशन की चीज़ है, मेरा फ्रिज में कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ये मेरे राशन की चीज़ें, मेरी मम्मी की, इधर है कुछ खाने की चीज़ें, और इधर है कुछ चिप्स चॉकलेट्स। हाँ, आज खाना ही बना बहुत अच्छी चिकन और चिप्स, चटनी, और लास्ट में एक टूर देने वाला हूँ जो अभी है, आप देखना। पीस आउट गाइस।